मैं भारत को भारतीयता की मान्यता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं, उस काम में लगा। और गले के लिए, गले में कुछ भी तकलीफ हो जाए, जैसे गले में खराश है, गोमूत्र भरो और कुल्ला करो, उसका गड़गड़ गड़गड़ करके थूक दो, तुरंत ठीक कर देता है गले। बोलते बोलते आवाज बैठ जाए, गोमूत्र पी लो, ठीक करेगा। गले में सूजन आ जाए, टॉन्सिलाइटिस हो जाए, सब गोमूत्र ठीक करता है। और एक अच्छी दवा और है, गोमूत्र तो है ही, इसके अलावा गले की एक दवा है हल्दी। हल्दी जो पाउडर वाली हल्दी है, आधा चम्मच हल्दी सीधे मुंह में अंदर डाल लो, गले में चम्मच भरो और अंदर डालो यहाँ पे, और चुप करके थोड़ी देर बैठ जाओ, तो ये हल्दी गले में लार के साथ अंदर उतरेगी और एक खुराक में ही गले की हर बीमारी ठीक करेगी, एक ही खुराक। हमारे बच्चों को अक्सर गले में दर्द होता है ना, टॉन्सिलाइटिस का, ये हल्दी की एक बार खुराक दे दी आपने, उसी में ठीक हो जाए। बच्चों का कई बार हम ऑपरेशन करा देते, मत कराना कभी भी, टॉन्सिल का ऑपरेशन मत कराना, ये हल्दी है अपने घर में बहुत अच्छी। और गले और छाती की कुछ बीमारियां हैं, जैसे खांसी है, खांसी में हल्दी बहुत काम की है। हल्दी को ऐसे सीधे गले में डाल दो, खांसी 1 मिनट में बंद होती है। और हल्दी को दूध में डाल के पी लो तो भी खांसी ठीक होती है। हल्दी को अदरक लगा के, अदरक है ना, अदरक को भून लो तवे पे या तो आग में, और उस पर थोड़ी हल्दी डाल के मुंह में चूसना शुरू करो, तो सबसे खतरनाक खांसी इसी से ठीक होती है, जिसको वूपिंग कफ कहते हैं। वूपिंग कफ का मतलब होता है खांसते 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 दम निकल जाए आदमी का, ऐसी खांसी। तो अदरक का टुकड़ा थोड़ा भून लिया और हल्दी मिला के मुंह में डालते ही खांसी बंद। अदरक का रस निकाल सकते हैं तो वो पी लो, अदरक का रस 1 चम्मच, और उसमें मिलाओ 1 चम्मच शहद, और थोड़ा सा मिलाओ 1 चम्मच पान का रस, पान यही जिसको हम खाते हैं। तो अदरक, शहद और पान तीनों का रस 1-1 चम्मच, ये पी ले कोई भी हल्का गर्म करके, तो खराब से खराब खांसी ठीक हो। खांसी की और एक अच्छी दवा है, अनार का रस गर्म करके पी लो तो भी खांसी ठीक हो जाएगी। ये जो अमरूद है ना, अमरूद को गर्म करके खा लो, ये तुरंत खांसी बंद करा देगा। ऐसे अमरूद खाओगे ना तो खांसी बढ़ाता है, लेकिन गर्म करके खाओ तो खांसी खत्म कर देता है, यही अमरूद। काली मिर्च है, काली मिर्च ये खांसी की बहुत अच्छी दवा है, मुंह में डाल के चूसो तुरंत खांसी बंद। लौंग बहुत अच्छी दवा है,